समस्कार दोसों दोसों आज किस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कौसामी जिले के डगसरी रागाओं में एक बहुत बड़ा चमतकार हुआ है कि दोस्तों आप से लोगों को बता दें कि पीपल कफेर बता दें तीन सालों से काटा हुआ पड़ा हुआ था लेकिन अचानक अपने आप खड़ा हो चुगा है जिक इसकी हम कहानी पूरी सच्चाई आज किस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे और बताएंगे भी कि क्या क जानकारी देखने को मिल जाएगी तो आप वीडियो को पूरा एंड तक जूर देखीगा ताकि आपको में मालम हो सके असानी से जान सके कि यह कैसे चमतकार हुआ और मतलब और जब खड़ा हो रहा था पीपल के पेर उस टाइम जो जो लोग थे उसकी हम पूरी जानकारी आ बेल आइकन को प्रेस कर देना तक कि आपको ऐसे ही वीडियो इस चैनल पर आपको मिलती रहेगी चलिए दुस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले दुस्तों आप सभी लोग को हम बता दें 24 सिप्टमबर दिन सु करुआर को एकाउंट हुआ था जो कि बता दें वहाँ पर बहुत सारी लोग बकरिया चरा रहे तो यह एक बगिया थी बगिया में ही चराने गए हुए थे जो कि बहुत सारे लेडिज भी थे औ जो भी यहाँ पर पीपल का पेड़ काटाने के लिए बेच दी हुए थे जिसके मलब जमीन में था पीपल का पेड़ वो बेच दी हुए थे बता दे 18,000 रुपए का बेचे हुए थे और पीपल के पेड़ का जो भी आगी कहीस्ता था सब कुछ कटा ले गए थे लेकिन यहाँ पर आप देख भी सकते हैं सकीन पर पीपल का पेड़ में कि तीन खंडों में उसको काटने की कोईसिस भी किया गया था लेकिन करता हुए नहीं थे बता दे बता जा रहा है कि यहाँ पर पूरा पेड़ जमीन में लेटा हुए था जिकी अचानक दिन का टाइम था औ फिर दोस्तों ऐसा हुआ कि बहुत सारे लोग काउं के लोग देखने आ गया पीपल के बेड़ कैसे खड़ा हो गया तो अचानक से दोस्तों बता दें अंद्विस्वास या कुछ भी कहिए आप सभी लोग को क्या कहना है बता दें वहाँ पर बहुत सारे पूजा पाड़ भी करने लगे हैं और बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि वहाँ पर जो भी मलब भूद प्रेद का चक्कर रहता है वहाँ पर जाने पर वहाँ पर परिक्रिमा करने पर वहाँ तुरंत ठीक लगा है दोस्तों यही दिपीपल व्रिज की कुछ चामतकार जो कि आप सभी लोग को हमने बताया वीडियो पसंद आई है तो वीडियो का लाइक कर देजिए सेर कर देजिए आपके मन में कोई भी सवाले कोश्चन है तो नीचे कमेंट में हमें जरूर बताइए और दोस्तों अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो जरूर कर देना क्योंकि आपको आगे इसी तरह की रेटेड वीडियो इस चैनल पर मिलते रहेगी चलिए मिलते आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए जहिन वंदेमात